हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपको स्वागत है हमारे पाल इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैं आज आप लोगों को ये सेलिंग फ़ैन है, इसका लूप शॉर्ट हो गया है, ठीक है ना। दोस्तों, मैं इसका लूप आप लोगों को निकाल के आप लोग बीच इस पंखे को चालू करके दिखाएंगे। दोस्तों, आपको हमारे वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, तभी आप लोग को समझ में आएगा इस पंखे को किस तरह हम बनाएंगे, ठीक है।